अस्सलाम वालेकुम साथियों, यहाँ पर मैं आपके सामने एक नई होम रेमेडी के साथ हाजिर हूँ। इस रेमेडी में हम बात करेंगे कुछ उन लोगों के मुतालिक जिनको हिचकी बहुत ज़्यादा तंग करती है। तो हिचकी के लिए बड़ा आसान सा टोटका है, बल्कि 1 से 2 टोटके आपके साथ शेयर करूँगी। आपने क्या करना है, अगर किसी बंदे को, आपको या आपके सामने किसी और बंदे को हिचकी आ रही है और उसको आराम नहीं आ रहा, तो आपने फौरी तौर पर क्या करना है, कोशिश करना है कि कागज़ का या प्लास्टिक का कोई शापर ले लें उसको, और उस शापर को मुंह और नाक पर इस तरह से आपने चढ़ाना है कि हाथों से मजबूती के साथ नीचे से बंद करें, ताकि नाक और मुंह की सांस की हवा जो है वो बाहर उस शापर से बाहर ना निकलने पाए। इसी शापर के अंदर ही सांस लें। कुछ सेकंड आपने ये अमल करना है, यानी 30 से 40 सेकंड ये अमल करना है। तो इंशाल्लाह सिर्फ एक दफ़ा के ये अमल करने से ये आपकी हिचकी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर ये काम आपको मुश्किल लगता है तो दूसरा आपने क्या करना है, हिचकी ख़त्म करने के लिए आपने, जब आपको बहुत ज़्यादा हिचकी आए तो अपने नाक के नीचे आपने हाथ, ये उंगली जो अपनी शहादत की उंगली जो है नाक के नीचे रख लेनी। ये बहुत ज़्यादा छींकें आती होती उन लोगों के लिए भी है। या अगर आप शापर, ये भी आपको मुश्किल लगता है या इससे भी आपको लगता है कि फ़र्क नहीं पड़ेगा, तीसरी चीज़ आपने कुछ देर के लिए अपने सांस को आपने रोके रखना है और उसके बाद 2 से 3 लंबे लंबे सांस लें। इससे भी हिचकी फ़ौरन ख़त्म हो जाती है। अगर हिचकी के हवाले से आपको मेरी रेमेडी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।